अबे ये क्या कर रही है? ये गड्ढा खोद रही हूँ। गड्ढा खोद रही है, लेकिन हाँ। क्यों खोद रही है? अरे देखो 2 दिन से खांसी हो रही थी ना, तो मम्मी ने बोला मेरे को तेरे लिए दवाई लाने को। मैं एक बार गड्ढा खोद लूं फिर लेके आती हूँ। अबे लेकिन तू गड्ढा क्यों खोद रही है? पौधे लगाने के लिए।